बेटे आज हम बहुत सारे फटाके फोड़ेंगे फोड़ेंगे फोड़ेंगे। पटाखा हाँ। वो देखो अनारदाना जल रहा है, कितना ऊपर जाता है ना। इधर बेटा, इधर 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 इधर। फूलझड़ी। वो देखो फोटो खींचने वाला फटाका, चलो पोज दो पोज। एटम बम, कान बंद करो बेटे। थैंक यू। वो देखो मम्मी क्या बोल रही है, बेटा दिवाली में मजा आ रहा है। नहीं मम्मी कोई सब्सक्राइब नहीं कर रहा है, करो ना।